टस्कर डीएक्स निर्माता ब्लू क्रॉस लेबोरेटरीज इसमें शामिल है। क्लोफेनिरामिन मेलेट 2 mg 5 मिली, डेक्स्ट्रोमेथोफन हाइड्रोब्रोमाइड 1 5 mg 5 मिली, मूल्य 88। टस्कर डीएक्स लिक्विड एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह छींकने, नाक बहने, आंखों में पानी निकलने और गले की जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। यह बंद नाक या जकड़न से भी राहत दिलाता। टस्कर डीएक्स लिक्विड के लाभ इससे परेशानी होती है। आमतौर पर यह गले में कसावट से संबंधित होता है और जुकाम, फ्लू, एलर्जी या गले में जलन के कारण हो सकता है। टस्कर डीएक्स लिक्विड सूखी और खुश्क खांसी को दबाता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों में पानी आना, छींक, नाक या गले में जलन से राहत देगा और आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगा। टस्कर डीएक्स के सामान्य साइड इफेक्ट: मिचली आना, उल्टी, भूख में कमी, सिर दर्द। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। टक्स डीएक्स लिक्विड कैसे काम करता है? टस्कर डीएक्स लिक्विड 3 दवाओं का मिश्रण है, फेनाइलेफ्रिन, क्लोफेनिरामिन मेलेट और डेक्स्ट्रोमेथोफन हाइड्रोब्रोमाइड, जो सूखी खांसी से राहत देता है। फेनिल्फ्रीन एक बंद नाक खोलने वाली दवा, नेजल डिकंजेस्टेंट है जो छोटी रक्त वाहिकाओं को संकरा करके बंद नाक की समस्या से आराम दिलाती है। क्लोफेनिरामिन मेलेट एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आंख से पानी गिरना एवं छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। डेक्स्ट्रोमेथोफन हाइड्रोब्रोमाइड कफ सप्रेसेंट है जो मस्तिष्क में कफ सेंटर के कार्य को कम करके खांसी से राहत देता है। डिस्क्लेमर: इस तरह के किसी भी दवा पर अमल करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें।